आप गूगल पे माई इंस्टेंट सर्च करते हो और अगर आप पहली वेबसाइट पे जाते हो तो आपको यहाँ पे बहुत से बटन दिखेंगे। अगर आप किसी भी बटन पे क्लिक करते हो साउंड इफेक्ट मिलेंगे, बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट मिलते हैं यहाँ पे। आप इसको इजीली वन क्लिक में डाउनलोड कर सकते हो। इसी के नीचे आपको इसको डाउनलोड करने का बटन मिलता है, यहाँ पे जाके आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो इजीली। ये हो गया मेरा डाउनलोड। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए फॉलो करें।